वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आप सबका स्वागत करते हैं मेरे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम प्रदीप कुमार गुप्ता है। मैं आप सबकी मेडिसिन के बारे में लेटेस्ट जानकारी देना चाहता हूं। आज हम बताने जा रहे हैं कोडी स्टार इनफ सिरप के बारे में। ये कोडी स्टार इनफ सिरप क्या चीज़ है, किस चीज़ में काम करता है। ये सूखी खांसी के लिए ज़्यादा उपयोग किया जाता है। आज जो वीडियो पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, लास्ट तक जरूर देखें। तो आज कोडी स्टार इनफ सिरप है, इसके लक्षण हम बता रहे हैं। जैसे एलर्जी, नाक बहना, नाक बंद, गले में जलन होना, छींक आना और आंखों से पानी गिरना, इस चीज़ में काम करता है। और बस यह कंजेक्शन जैसे लक्षणों से भी राहत देता है कोडी स्टार इनफ सिरप। इसका उपयोग कैसे करते हैं। इसका उपयोग एक ढक्कन सुबह, एक ढक्कन शाम, एक ढक्कन दोपहर में ले सकते हैं। अगर ज़्यादा पियेंगे आपको नशा छा जाएगा, नींद ज़्यादा लगेगी। और तो गाइस इसकी पैकिंग कोडी स्टार इनफ की पैकिंग नंबर 1 है भाई। इसकी MRP 153 है, आपको पड़ेगा 130 रुपये। 105 इसका mg की बात करें, इसमें कोडिन मिला है 10 mg, टर्बूटालिन हाइड्रोक्लोराइड मिला है 1.25 mg। यह सिर्फ मैनकाइंड कंपनी की है। तो गाइस इसकी पैकिंग नंबर 1 है। आज तक वीडियो यहीं तक है। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करते बताएं।